गुड मानिंग स्टुडेंट्स आज हम पढ़ेंगे सस्टी का चैप्टर थ्री क्लास भी वियर क्लास मिस कपड़े, भी मिन्स हम भी वियर मिन्स पहनते हैं हम कपड़े पहनते हैं लुक एट दा पिक्चर सरकल और एंसर इट इस आ होट और कोल्ड दे यह कौन सडे लग रहा है होट क्योंकि यहां पे किसी ने स्वैटर नहीं पहना है तो होट पे सरकल करेंगे दा गर्ल इस वियरिंग और यूनिफॉर्म अबलीक फ्रॉक दा गर्ल लड़की गर्ल मिन्स लड़की इस मिन्स है वियरिंग मिन्स पहनी हुई ए मिन्स एक यूनिफॉर्म मिन्स वर्दी फ्रॉक मिन्स फ्रॉक लड़की ने क्या पहना है फ्रॉक पहना है न तो यहां पे फ्रॉक पे ठिक करेंगे ठीक दा मैन इस वियरिंग अ ब्लू टी सर्ट अपलिक स्वैटर आदमी ने क्या पहना है blue t-shirt ठीक, तो t-shirt पे ठीक, the man is buying a tie, oblique cap क्या खरीद रहा है, cap खरीद रहा है न तो cap सर्कल करेंगे a man, the man means, आदमी, is means है, buying means खरीद रहा, a means, egg क्या खरीद रहा है, cap खरीद रहा है, cap पे सर्कल कर दो, turn your face Cloths keep us safe from heat, cold, rain and wind Cloths means कपड़े, keep means बनाए रखते हैं Safe means सुरच्चित, from means say Heat means गर्मी, cold means ठंडी Rain means वर्साथ या वर्सा And means all, wind means हवा कपड़े हमें गर्मी, सर्दी, वर्साथ और हवा से सुरच्चित रखते हैं Cloths also keep us safe from insect bites Cloths means कपड़े, also means भी keep means रखते हैं Safe means सुरच्चित, from means say Insect bites means कीड़ो के काटने से कपड़े हमें कीड़ो के काटने से भी सुरच्चित रखते हैं ठीक है? कपड़े अगर हम पहने रहते हैं, तो कीड़े मकड़े नहीं काट सकते हैं ठंडी, गर्मी, वर्साथ और हवा से भी बचाते हैं Long ago, people covered themselves with the lips and the skins of animals Long ago means, बहुत समय पहले People means, लोग covered means, ढखते थे Themself means, खुद को, with means, के साथ किस से ढखते थे? Lips means, पत्तियों And means, और the skins means, सरीर के The skins of animals means, जानवरों के सरीरों से जानवरों के सरीरों और पत्तियों से वे खुद को ढखते थे पहले जो लोग थे जैसे, आदिमानो With, देखिए यहाँ पे इसमें अपने body को किस से cover किया है? Lips से cover किया है न, ऐसे पहले, ऐसे किया करते थे With time, people learned to make cloth समय के साथ With means के साथ, time means समय समय के साथ, people means, लोग learned means, सीख लिया To make cloths means, कपड़े बनाना समय के साथ, लोगों ने कपड़े बनाना सीख लिया अब देखिए हम कपड़े पहनते हैं न, तो जैसे जिसे समय बदलता गया वैसे वैसे लोगों ने कपड़े बनाना भी सीख लिया ठीक, आगे देखते हैं काइंड्स ओफ, क्लाथ, वी वी यर, डॉट, डॉट, क्लाथ, इन समर किस जीश के कपड़े पहनते हैं, देख कीपस, बॉट, जो हमें वी वी यर मिंस हम पहनते हैं, सी ओ, टी, टी, ओ, एन, क्लाथ, इनसमर गर्मी में हम सूती कपड़े पहनते हैं न, देख कीपस, कुल की पस मीस हमें रखते हैं गोल मीस थंड़ा फे हमें थंड़ा रखते है तो यहाँ ओ, यहाँ पे भी ओ वी वी यार मैंस हम पहनते हैं W O O O O N W O O O L O N उलन मींज जो उनी कप्णे होते हैं ग्लासं इन विंटर थंडी में हम उनी कपड़े पहनते दे कीपस वार्म जो हमें गर्म बनाए रखते हैं दे कीपस वार्म जो हमें गर्म बनाए रखते हैं दे मिन्स वे कीपस मिन्स हमें बनाए रखते हैं वार्म मिन्स गर्म वी वी यर आरें कोट वैन वी गो आउट इन दा वी मिन्स हम वीए मिस पहनते हैं, रेन कोट मीस, रेन कोट जो आता है, जो हमें वर्जा से बचाता है, वैन वीit गू आउट, वेन मिन्स Taking S econom going मिस बाहर जाते हैं, 여기서 不 planting S प्राप्ट करते हैं इतना समझ में आया आए आपका classwork क्या है आए देखते हैं word meaning आपको लिखने है किस किस चीज की word meaning लिखने है hot की what is the spelling of hot hot means क्या होता है गर्म second क्या है uniform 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 means worthy address by by means खरीदन, wind means हवा, insect i n s e c t, insect means kit, r a i n rain means वर्षा, w a r m warm means गर्म s h e e p, sheep means भेर, t h i c k, thick means मोटा, d i f f e r e n t, different means विविन, hot means गर्म, uniform means वर्थी, by means खरीदन, wind means हवा, insect means kit, rain means वर्षा, war means गर्म sheep means भेर, thick means मोटा, different means विविन, ठीक है आईए आईए आपका उमर क्या है, write the meaning of these words, उन words की meaning लिखनी है, जो की नीचे दिया गया है, कौन-कौन से words है, पहला summer, summer means क्या होता है, गर्मी, spelling क्या है summer की, what is the spelling of summer, s-u-m-m-e-r, summer, winter, winter means, summer means गर्मी, और winter means सर्दी, skin means त्वचा, s-k-i-n, wear means, w-e-a-r, wear means पहनना, k-e-e-p, keep means रखना, a-c-o, ego means पहले, c-o-v-e-r-e-d, covered means ठखना, l-e-a-v-e-s, lips means पत्या, c-o-o, alcohol means ठंडा, t-h-r-e-a-d, thread means ठख, इतना homework आपको करके लाना है, ठीक है, समझ में आया?